आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डिलीशियस क्रिस्पी न्यू चिकन स्टार्टर रेसिपी टूथपिक स्टिक। 200 ग्राम चिकन में अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे, आधा लेमन जूस ऐड कर देंगे, थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा ऑरिगेनो ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे, थोड़ा सा डार्क सोया सॉस ऐड करेंगे, कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को मिक्स करके आधा घंटा ढक के रख देंगे। आधा घंटे के बाद हम चिकन लेंगे, टूथपिक में हम चिकन लगाएंगे, फिर शिमला मिर्ची लगाएंगे, फिर चिकन लगा के इसके ऊपर शिमला मिर्ची लगा देंगे। आप इस तरह से कांदा और टमाटर भी लगा सकते हैं और एक बार इसे अंडे में डिप करेंगे और फिर ब्रेड क्रम्स में। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे टूथपिक चिकन रेडी कर लिया है, उसे गर्मा गर्म ऑयल में फ्राई कर लूँगी। तो ये लीजिए टेस्टी टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी न्यू स्टार्टर रेसिपी चिकन टूथपिक तैयार है। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।